everyone, my name is Upinder and I welcome you all to my YouTube channel Spoken English Lab. In this video, we are learning some vocabulary related to our body sound. So चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं क्या क्या वर्ड हमारे पास होने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। पहला वर्ड जो हमारा है वो है खर्राटे मारना। जैसे कई लोगों की आदत में होता है कि वो सोते समय खर्राटे मारते हैं, तो खर्राटे मारने इंग्लिश में कहते हैं स्नोर। तो पहला वर्ड हो गया हमारे पास स्नोर। चलते हैं अपने दूसरे वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है हमारा उबासी लेना या अजवाई लेना। इसको इंग्लिश में कहा जाता है यॉन। यस, YAWN, यॉन। अगला वर्ड जो हमारा है वो है कांपना। खास करके अगर हम बात करें सर्दी की वजह से कांपना तो या कंपी लगना, उसको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं शिवर। यस, आप स्पेलिंग भी यहाँ देखते रहिए साथ के साथ। सो अगला वर्ड हमारे पास आ गया। अगला भी वर्ड है हमारे पास है कांपना या मैं कहूँगा कराहना। खास करके किसी बीमारी की वजह से या किसी दुख की वजह से, वो है ग्रॉन, GRON, ग्रॉन। तो या इसको मौन भी हम लोग बोल देते हैं। अगला वर्ड है चुटकी बजाना। यस, अगला वर्ड है हमारा चुटकी बजाना। आपने सुना होगा जैसे हम लोग बात करते हैं काम तो मैं चुटकियों में कर दूंगा, चुटकी बजाने को क्या कहते हैं? क्या आपको इसका मीनिंग मालूम था पहले से? अगर मालूम था तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। सीख लेते हैं चुटकी बजाने का मीनिंग। इसको हम लोग कहते हैं स्नैप द फिंगर्स, स्नैप द फिंगर्स। अगला वर्ड हमारे पास आ गया, ये भी उंगलियों से रिलेटेड वर्ड है, जिसको हम लोग कह देते हैं उंगलियां मटकाना। यस, एक्चुअली हिंदी का जो सही मीनिंग होता है, शब्द होता है, उसको कहा जाता है उंगलियां चटकाना, पर हम लोग बोल देते हैं मटकाना। चलिए जो भी हम लोग बोलते हैं, पर अभी इंग्लिश सीखते हैं। इंग्लिश में देखते हैं इसको क्या कहते हैं। इसको इंग्लिश में कहा जाता है क्रैक द नकल्स। नकल्स इसको बोलते हैं जो हमारे उंगलियों के यहाँ पर जोड़ होते हैं, तो दैट इज कॉल्ड नकल्स, क्रैक द नकल्स। अगला वर्ड भी ये रिलेटेड है हमारे बॉडी साउंड से ही। आपने नोटिस किया होगा जैसे अगर आप लंबे दौड़ करके कहीं पर जाएं या लगातार तेजी से सीढ़ियाँ चढ़े तो हमारी सांस फूल जाती है, जिसको हम लोग हिंदी में बोल देते हैं हांफना। यस, हम लोग बोल देते हैं हांफना। उसको इंग्लिश में कहा जाता है गास्प। वेरी गुड। सो बहुत अच्छे वर्ड है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लग रही है। अगर अच्छी लगे तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप बहुत सारी नई चीज़ें इंग्लिश के बारे में सीख पाएँ। चलते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की तरफ। अगला जो हमारा वर्ड है वो है, जैसे आपने नोटिस किया होगा कई बार क्या करते हैं लोग, जब चलते हैं तो उनको, कई लोगों को पैर घसीट करके चलने की आदत होती है। पैर घसीट करके चलते तो एक आवाज़ आती है, बहुत एनोइंग साउंड होती है, और पैर घसीट करके चलना अपने आप में एक बहुत बुरी आदत होती है। इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं? इंग्लिश में इसको कहा जाता है स्कफ। यस, इसको इंग्लिश में कहा जाता है स्कफ। अब आ गया हमारा अगला वर्ड है डकार लेना। डकार लेने को इंग्लिश में कहा जाता है बेल्च। अगर हम फॉर्मल यूज की बात करें, इसको बर्ब भी कुछ लोग बोल देते हैं या बोला जाता है बर्ब भी। अगला वर्ड आ गया। अगला वर्ड है हमारे पास सीटी बजाना। सीटी बजाना इज कॉल्ड विसल। वेरी गुड। अब हम लोग लास्ट वर्ड सीख लेते हैं अपना वीडियो का। लास्ट वर्ड है हमारा दांत पीसना। दांत पीसने को हम लोग कह देते हैं ग्राइंड द टीथ, ग्राइंड द टीथ। वेरी गुड। सो ये थे बॉडी साउंड से रिलेटेड कुछ वोकैबुलरी। आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, आपको पसंद आई होगी। जल्दी मिलता हूँ आपको अपनी नई वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग वर्ड्स के साथ। टिल देन स्टे हेल्दी, स्टे फिट, बाय बाय।